हे गाइस, कैसे हो। एसएससी सीएचएसएल 2019 स्किल टेस्ट को लेके एक अपडेट आप लोगों के लिए। कौन कौन से रीजन के एडमिट कार्ड्स रिलीज हो चुके हैं। पहले एग्जाम स्टेटस था, उसके बाद एडमिट कार्ड आ चुके हैं और क्या चीजें आपको एग्जाम हॉल में करनी है और क्या नहीं करनी है। मैं मेरा एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। पहले भी इस वीडियो में शेयर किया है, लेकिन आप लोगों ने नहीं देखा हो तो इस वीडियो में आप देख सकते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले फ्रेंड्स यही बोलूंगा, सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। हर एक रिलेवेंट चीज आपको प्रोवाइड मैं कराता हूँ। तो गाइज देखो, आज की ये अपडेट है एनआर रीजन वालों के लिए। आज ये अपडेट आ चुका है, देख सकते हैं आप लोग। एडमिट कार्ड फॉर CHSL 2019 स्किल टेस्ट जी, ठीक है, जो कि आपका 3 नवंबर से स्टार्ट होना है। ठीक है, 3 नवंबर को ही है। और कोई डाउट हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। एरर कैसे कैलकुलेट होता है वो भी मैंने वीडियो आपको बना के दिया था। चैनल पे पूरा प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। और इसके बाद CR रीजन का आप यहाँ देख सकते हैं। CR रीजन का ये है, अपडेट पहले ही दे दिया था इन्होंने। हालांकि स्टेटस और डाउनलोड कॉल लेटर जो है 26 को ही अपडेट आ चुका था। सभी रीजन का लगभग मैं कवर कर रहा हूँ उसमें। MPR रीजन की हम बात करें तो MPR रीजन का आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसका भी 26 अक्टूबर को स्टेटस और एडमिट कार्ड दोनों ही एक साथ आए थे। तो जो लोग MPR रीजन से हैं वो अपना डाउनलोड कर ले। कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं गाइस। और यहाँ पे लिखा है, ये इंपॉर्टेंट नोटिस तो अभी आया था कल, और यहाँ पर आपको 26 तारीख को ही एडमिट कार्ड और स्टेटस आ चुका था NWR रीजन का। ठीक है, अगर मैं ऐसा रीजन की बात करूं तो सबसे पहले तो इन्होंने जो है इम्पोर्टेंट कुछ इंस्ट्रक्शन दिया था रिपोर्टिंग टाइम को लेके। और इसके बाद आज जो है ये एडमिशन सर्टिफिकेट की लिंक एक्टिवेट हो चुकी है, तो आप चेक कर लीजिए और जरूरी चीजें जो भी हों पूछ सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे लिखा हुआ है, ये है हमारा कौन सा रीजन, आप देख सकते हैं यहाँ पे KKR का आज ही अपलोड हुआ है ये एडमिट कार्ड। उससे पहले आपका शेड्यूल इन्होंने दे दिया था। ठीक है, SSC NER रीजन की बात करें सो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये 28-27 को समथिंग ये अपडेट मिला था स्किल टेस्ट का। और लास्ट हमारा जो है वो है वेस्टर्न रीजन का। ये आप देखिए, यहाँ पर स्किल टेस्ट का नोटिस है और यहाँ पर आपके जो है एडमिट कार्ड 26 तारीख को ही रिलीज कर दिए गए थे। ठीक है, तो ये तो हो गई आपके एडमिट कार्ड। डाउनलोड कर लीजिए, जो इंस्ट्रक्शन है जरूर ध्यान से पढ़ लीजिएगा, उन्हें अच्छे से फॉलो करना है ताकि कोई चीज छूटे ना। क्योंकि ये लास्ट टाइम होता है, यहाँ कुछ गलती करते हैं और बाहर होते हैं तो बड़ा दुख होता है भाई। एग्जाम क्वालिफाई करना अपने आप में एक बड़ी बात है, लैक्स में से थाउजेंड्स में आ गए हम। ठीक है, तो रियली आप में टैलेंट है, कॉन्फिडेंस रखिए खुद में। अब रही बात टाइपिंग टेस्ट की, तो मैंने आपको पहले भी बोला है कि एग्जाम में आप लोगों को पता ही है कि आप लोगों की जो टाइपिंग है ऑनलाइन होनी है। मतलब आपको स्क्रीन पे कुछ इस तरीके से टेक्स्ट इसमें दिया होगा और नीचे आपको यहाँ पे टाइप करना है। ठीक है, टाइप करना है और ये टेक्स्ट आपको गिवन होगा। बस यहाँ पे थोड़ा सा याद रखना है, ये स्क्रॉल करना पड़ता है। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है बस। और 10 मिनट में आपको टाइपिंग करनी है 1750 की स्ट्रोक, और जिसमें से आपकी 7% एरर UR के लिए कंसीडर होगी और 10% जो होगी आपकी अदर्स के लिए। ठीक है, तो कोशिश करेंगे कि हम बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ सारा टाइप करें। आपको स्टार्टिंग से ही टाइप जो है करना है वो एक्यूरेसी के साथ चलना है, ताकि मान लो अगर थोड़ा बहुत यहाँ पे आधा लाइन छूटता भी है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, और सबसे बड़ी चीज कि एग्जाम हॉल में आपको बिल्कुल काम रहना है। मतलब जितना शांत रखोगे खुद को, उतना अच्छे से आप अपनी टाइपिंग पे फोकस कर पाओगे। बैक स्पेस यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। और बस यही चीज है, सबसे बड़ा जो होता है कि वहां जो खटखट की आवाज सुनाई देती है आप लोगों को कि दूसरे लोग अच्छा कर रहे हैं हम नहीं कर रहे हैं, वो चीज को भूल जाना है। थोड़ी देर के लिए, 10 मिनट के लिए आपको वो भूल जाना है। और आपको जो डेमो होगा उसमें 4-5 मिनट का, उसमें अपने आप को कंफर्टेबल कर लेना है कीबोर्ड के साथ। ठीक है, कोई इशू हो तो उन्हें बता दीजिएगा अगर की काम नहीं कर रहे हैं तो। ठीक है, हो सकता है कि थोड़ा टफ मिले की, लेकिन आपको डेमो में वो कंफर्ट हो जाएंगे आप उसके साथ। ठीक है, और कोई जरूरी चीज जो आपको लगती है कमेंट कर देना, मैं आप तुरंत आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। सी यू गाइज नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।